हेलो गाइस, वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग। तो आज हम गए खेत में क्योंकि सब्जियों के साथ साथ हमारे खेत में बहुत सारी घास उगी हुई थी जिससे कि बहुत ही गंदा सा लग रहा था और सांप आने का भी डर रहता है इसीलिए। तो उसके बाद मैं यहाँ पे देख रही थी टमाटर जो सड़े हुए थे, फिर मैंने इनको नहीं निकाले और मम्मी यहाँ पे सारा घास निकाल रही थी। ये घास हम देंगे गाय को। और देखो यहाँ पे भिंडी का फूल कितना प्यारा लग रहा है। मैं तोड़ूंगी नहीं क्योंकि इसमें लगेगी भिंडी। और देखो मम्मी यहाँ पे जल्दी से घास काट रही थी क्योंकि ना बहुत ही धूप लगी हुई थी, तो मम्मी फटाफट से घास काट रही थी। और यहाँ पे हमारे पुदीना भी लगा हुआ था। उसके बाद मम्मी ने जल्दी से घास इकट्ठा किया और गाय को दे दिया और फिर आ गए हम कमरे में। फिर हमने ली पंखे की ठंडी हवा। तो मिलते हैं अगले मिनी ब्लॉग में। बाय।